हेलो दोस्तों, मैं हूं आदित्य और आप देख रहे हैं पेकुलियर फैक्ट। दोस्तों, आज मैं आपको 5 न्यू यूजफुल फैक्ट्स बताने वाला हूं जिसे आप लाइफ में यूज कर सकते हो और अपनी प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हो। तो ज़्यादा टाइम न लेते हुए फैक्ट का पिटारा खोलते हैं। फैक्ट नंबर 5। तो अगर आपको कफ ठीक करना है, आपको कफ का प्रॉब्लम है, तो आप पाइनएप्पल का जूस पी सकते हैं, क्योंकि पाइनएप्पल में ऐसे चीज़ पाए जाते हैं जो कि आपके कफ को ठीक कर सकते हैं। फैक्ट नंबर 4। दोस्तों, अगर आपको इन सभी बीमारियों में से कोई एक बीमारी है, टूथ डिके, एक्नी, ट्यूबरकुलोसिस, लेप्रोसी, तो आप काजू खा सकते हैं, क्योंकि काजू इस बीमारी को ठीक कर सकती है। फैक्ट नंबर 3। दोस्तों, अगर आपको कुछ भी काम करवाना हो अगर किसी से, तो आपको कन्विंस करना पड़ता है पहले उससे, तब आप उससे काम करवा सकते हो। तो कन्विंस करने का सबसे आसान तरीका ये है कि अगर आप किसी को कन्विंस करो तो ये ध्यान रखें कि वे जो जिस सुन रहा है उसे बैठाएं और आप खड़े होकर से समझाएं, जिससे कि वे कन्विंस जल्दी हो जाएगा। ये एक साइकोलॉजिकल फैक्ट है। फैक्ट नंबर 2। दोस्तों, अगर आपको पता करना हो कौन सा इंसान नकली में हंस रहा है और कौन सा इंसान सही में हंस रहा है, तो उसका सबसे आसान तरीका ये है कि आप उसके आंखों के पास देखें। अगर उसके आंखों के पास रिंकल्स बनते हैं थोड़ा सा भी, तो समझिए जेन्युइन स्माइल है। अगर नहीं बनते हैं तो समझिए कि वे फेक स्माइल है। फैक्ट नंबर 1। दोस्तों, हमें रातों को नींद आने में थोड़ा सा प्रॉब्लम होता है और आ भी जाता है तो गहरी नींद नहीं आती है, क्योंकि हमारे बगल में मोबाइल रखा रहता है और मोबाइल ज़्यादा रेडिएशन छोड़ता है, और मोबाइल भी बगल में रखना ज़रूरी है क्योंकि सुबह का अलार्म लगता है। तो सबसे आसान तरीका है और सोने का भी और बगल में मोबाइल रखने का भी कि आप अपने मोबाइल का फ्लाइट मोड ऑन कर दें, क्योंकि जब हमारा फ्लाइट मोड ऑफ रहता है तब हमारा मोबाइल टावरों के साथ कम्युनिकेट करते रहता है, इस वजह से रेडिएशन बहुत ज़्यादा प्रोड्यूस होता है और इस वजह से हमें गहरी नींद नहीं आती है, क्योंकि हमारे माइंड पे इफेक्ट पड़ता है। अगर फ्लाइट मोड ऑन रहेगा तो हमारे मोबाइल का रेडिएशन कम निकलेगा, इस वजह से हमें नींद गहरी आएगी। दोस्तों, अगर आपको ये 5 न्यू यूजफुल फैक्ट्स पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक करें, और अगर इसी वीडियो देखना आपको पसंद है तो इस चैनल को सब्सक्राइब करें, उसके बगल वाले घंटे भी क्लिक कर दें जिससे मेरे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाए। तो मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय। Bounce.